आंधी में आगे हमें बैठने के लिए। देखिए भाग भी रहा है। वाह, कुत्ता के तो आनंद आ रहा है जी। कुत्ता के आनंद आ रहा है दौड़ने में बारिश में। इधर बारिश आंधी है, इधर कुत्ता अलग अपना ड्रामा कर रहा है। देखिए ना कुत्ता उधर मारपीट कर रहा है। देखो कितना तेज आंधी।